हाँ जी स्टूडेंट्स, आज दी इस वीडियो दे विच टॉपिक कवर करवावांगा तुहानू मैं सिंपलीफिकेशन दा। सिंपलीफिकेशन बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक है। जेकर असीं एग्जाम दी गल करदे हां, इहदे विच एक जां दो क्वेश्चन जिहड़े आ सिंपलीफिकेशन दे विचों आ जांदे ने। ते सिंपलीफिकेशन दे विच जिहड़ा अज दा टॉपिक होएगा उह होएगा बोर्ड मास। उह की होएगा? उह होएगा बोर्ड मास। ठीक है, बहुत ही इंपोर्टेंट रूल है। ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਵਾਲ ਸਿੰਪਲੀ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਕੁਐਸਚਨਸ ਜਿਹੜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਪੇਪਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਪਲੱਸ ਮਾਈਨਸ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਮਲਟੀਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਬਟ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹ ਕਿਸ ਸੀਕੁਐਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਐਡੀਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਮਲਟੀਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਫੰਡਾ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਜੇਕਰ ਸਿੰਪਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਵਾਲ ਸਾਨੂੰ ਆ ਜਾਣ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬੋਰਡ ਮਾਸ ਦੇ ਰੂਲ ਦੇ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਨੇ। ਤੇ ਬੋਰਡ ਮਾਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਸਾਨੂੰ ਇਦਾਂ ਦਾ ਆ ਜਾਏ, ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਇਹ ਵਾਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਇਹ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਅਸੀਂ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਫ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਫ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸਿੰਪਲੀ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਆ ਜਾਂਦਾ ਡਿਵੀਜ਼ਨ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ ਉਸ ਨੰਬਰ ਦੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਇੱਥੇ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਬ੍ਰੈਕਟ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕੀਤਾ, ਫਿਰ ਆਫ, ਫਿਰ ਡਿਵੀਜ਼ਨ, ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਲਟੀਪਲੀਕੇਸ਼ਨ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਮਲਟੀਪਲਾਈ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਏ ਫਾਰ ਐਡੀਸ਼ਨ, ਦੈਨ ਐਡੀਸ਼ਨ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਾਂ, ਐਡੀਸ਼ਨ ਮਤਲਬ ਕਿ ਨੰਬਰਸ ਨੂੰ ਜੋੜ ਦਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਲਾਸਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਬਟ੍ਰੈਕਸ਼ਨ, ਲਾਸਟ 'ਤੇ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਸਬਟ੍ਰੈਕਸ਼ਨ ਹੋਏਗਾ। ਇਹ ਸਿੰਪਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਕਰਵਾਵਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬ੍ਰੈਕਟ, ਫਿਰ ਆਫ, ਫਿਰ ਡਿਵੀਜ਼ਨ, ਫਿਰ ਮਲਟੀਪਲੀਕੇਸ਼ਨ, ਫਿਰ ਐਡੀਸ਼ਨ ਅਤੇ ਫਿਰ ਸਬਟ੍ਰੈਕਸ਼ਨ। ਹੁਣ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰੀ, ਕਿ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਹ ਕਈ ਵਾਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਦੇਖੋ, ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇਹ ਵਾਲਾ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੈ, ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਪਹਿਲੀ ਬ੍ਰੈਕਟ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲੀ, ਓਕੇ, ਫਸਟ ਬ੍ਰੈਕਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਇਹ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿਹੜੀ ਬ੍ਰੈਕਟ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੰਪਲ ਔਰ, ਸਿੰਪਲ ਔਰ ਸਮਾਲ ਬ੍ਰੈਕਟਸ, ਸਮਾਲ ਬ੍ਰੈਕਟਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਓਪਨ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਓਪਨ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਦੈਨ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸੈਕਿੰਡ ਨੰਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬ੍ਰੈਕਟ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਰਲੀ ਬ੍ਰੈਕਟ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਰਲੀ ਬ੍ਰੈਕਟ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਬ੍ਰੇਸ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬ੍ਰੇਸਿਸ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਦੈਨ ਨੰਬਰ ਥਰਡ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲੀ ਬ੍ਰੈਕਟ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਕੁਏਅਰ ਬ੍ਰੈਕਟ, ਸਕੁਏਅਰ ਬ੍ਰੈਕਟਸ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਨੇਮ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਲੋਜ਼ਡ, ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਲੋਜ਼ਡ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਕੁਐਂਸ ਹੋਏਗੀ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਦੀ, ਕਿ ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸਿੰਪਲ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ, ਦੈਨ ਅਸੀਂ ਕਰਲੀ ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਲਾਸਟ ਦੇ ਅਸੀਂ ਸਕੁਏਅਰ ਬ੍ਰੈਕਟ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹਦਾ ਫੰਡਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਨ ਦਾ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਲੀ ਕਰਤੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਆਨਸਰ ਜਿਹੜਾ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਇੱਕ ਸੀਕੁਐਂਸ ਵਾਈਜ਼ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਸਟ ਆਫ ਆਲ ਸਿੰਪਲ, ਸੈਕਿੰਡ ਕਰਲੀ, ਐਂਡ ਥਰਡ ਸਕੁਏਅਰ ਬ੍ਰੈਕਟ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਤੋਂ, ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਦਿੱਤਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿ ਇੱਕ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ, ਬ੍ਰੈਕਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਰਲੀ ਬ੍ਰੈਕਟ ਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਰੀਏ, ਇਹ ਕੀ ਆ, ਮਾਈਨਸ 3 ਹੈ, ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹਨੂੰ ਲਿਖ ਲੈਂਦਾ ਇੱਥੇ, 4 ਮਾਈਨਸ 3 ਮਾਈਨਸ 3 ਮਾਈਨਸ 3 ਮਾਈਨਸ 6, ਇੱਥੇ ਸਿੰਪਲ ਬ੍ਰੈਕਟ ਹੀ, ਆ ਕਰਲੀ ਬ੍ਰੈਕਟ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਕੁਏਅਰ ਬ੍ਰੈਕਟ ਹੈ। ਸਕੁਏਅਰ ਬ੍ਰੈਕਟ ਕਿੱਥੋਂ ਤੋਂ ਆ, 4 ਤੋਂ ਲਾਸਟ ਤੱਕ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਦੱਸਿਆ, ਬ੍ਰੈਕਟ ਸੋਲਵ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਸਿੰਪਲ ਬ੍ਰੈਕਟ ਸੋਲਵ ਹੋਣੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਮਾਈਨਸ
थ्री है तो माइनस सिक्स है प्लस हो जाएंगे, ये कितना आ जाएगा माइनस नाइन, तो प्लस थ्री है यदा कि आ जाएगा सिक्स आ जाएगा। ठीक है सॉल्व करके कि मेरे को आ जाएगा ये सिक्स आ जाएगा। स्क्वेयर ब्रैकट माइनस करली ब्रैकट थ्री माइनस तो माइनस सिक्स आएगा। ओके क्योंकि वड्डे दे नाल साइन की है माइनस का है, क्योंकि माइनस थ्री माइनस सिक्स नाइन आ गया ना, तो उस तो बाद की है हुण देखो माइनस नू प्लस माइनस के नाल मल्टीप्लाई किया कितना आ जाएगा की हो जाएगा प्लस हो जाएगा फोर माइनस थ्री प्लस सिक्स, थ्री प्लस सिक्स एक ही आ गया नाइन। ठीक है फाइव माइनस फोर माइनस नाइन, फोर माइनस नाइन एक ही आ जाएगा माइनस फाइव, माइनस नू माइनस ना मल्टीप्लाई किया कितना आ जाएगा प्लस हो जाएगा की आ जाएगा प्लस हो जाएगा माइनस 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 प्लस का साइन आ गया तो फाइव इस तरह ही लिखता तो कितना आ जाएगा साढ़े को दस, यद आंसर कितना आ जाएगा दस आ जाएगा। ओके नैक्सट की है कि कोई स्टेटमेंट इस तरीके दिती हुई है तो हूँ इनू सॉल्व करना, ये भी सब तो पहले ये वाली ब्रैकट जी है ये सॉल्व होएगी, ये वाली ब्रैकट जी सॉल्व करा फिर आप करली ब्रैकट सॉल्व करा तो लास्ट आप स्क्वेयर ब्रैकट जी सॉल्व करा। ठीक है वन माइनस स्क्वेयर ब्रैकट माइनस करली ब्रैकट टू प्लस माइनस प्लस सिक्स माइनस टू, टू करली ब्रैकट तो ब्रैकट क्लो अपनी स्क्वेयर ब्रैकट हूँ ये इनू सॉल्व किया माइनस तो माइनस की बन गया प्लस, प्लस सैवन माइनस सैवन आ गया ना, मतलब हो प्लस गया पर माइनस का लग गया। ठीक है माइनस सैवन प्लस सिक्स कितना आ जाएगा माइनस वन, माइनस वन आ गया। ठीक है वन माइनस स्क्वेयर ब्रैकट माइनस टू प्लस ये कितना आ गया माइनस वन। ठीक है सिंपल ब्रैकट ही तो इतने कि करली ब्रैकट है तो ये की है स्क्वेयर ब्रैकट है तो ये कितना रह जाएगा इतने वन रह जाएगा इतने इस तो बाद टू जे। ठीक है टू माइनस फाइव माइनस करली ब्रैकट स्टार्ट तो ये जो हो की आ जाएगा वन आ जाएगा क्योंकि प्लस नू माइनस के नाल कीता तो एक कितना माइनस बन गया तो माइ टू माइनस वन इजिकल टू टू इतने कितना आ गया वन आ गया कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। ठीक है ओके सॉरी पहला इनू आपस इनू मल्टीप्लाई किया टू माइनस टू आ जाएगा यदा टू माइनस टू आ गया टू ही ना इनू ये मल्टीप्लाई करा टू ना टू कैंसल टू दे टू कैंसल कि आ गया जीरो इतने आ गया फाइव माइनस जीरो इस माइनस ने मल्टीप्लाई हो जाना फाइव के नाल क्योंकि जीरो है जीरो की वैल्यू जीरो रहेगी माइनस फाइव कि आंसर आ जाएगा माइनस फोर कि आंसर आ गया माइनस फोर एदी ऑप्शन जी करैक्ट होएगी। दैन इस चीज़ में सिंपलीफाई करना है इनू आप कि सिंपलीफाई करा तीह चौंती माइनस ब्रैकट स्टार्ट एक जीरो जीरो दो 20.04। ठीक है हुण इस तरह इन्हें सॉल्व करांगे सब तो पहले ब्रैकट सॉल्व होनी है फिर डिवीजन होनी है बोर्ड मास के अकॉर्डिंगली। ठीक है बी ओ डी ठीक है पहले ब्रैकट फिर डिवीजन मास लास्ट से सबट्रैक्शन इनू आप किस तरीके सॉल्व करांगे माइनस। ठीक है ब्रैकट ब्रैकट के किया आप एक हज़ार दो इतने मैं कि करांगा कि पॉइंट नूं हटाने वास्ते इनू हंड्रड के डिवाइड कर दाँगा। ठीक है दो जीरो है ना इस करके हंड्रड के डिवाइड करता है कि आ गया भी सौ चार तो इंटू हंड्रड करता क्योंकि डिवीजन हुई ना डिवीजन इन्हें उपर जाके उप जो भी इनू मतलब सॉल्व करा तो इन्हें उपर चल जाना है। ठीक है उपरली साइड पर आ गया ओके जिदा सपोज करो वन डिवाइड बाय पॉइंट वन है तो इंटू ए हंड्रड हो जाएगा इंटू टेन हो जाएगा सॉरी इंटू की हो जाएगा टेन हो जाएगा तो यदा पॉइंट जो हेठले नंबर का हट जाएगा। ठीक है जो मान लो टू फाइव है सपोज करो ठीक है इस तरीके लिखा है तुम इनू हंड्रड डिवाइड बाय फोर लिख सकते ट्वेंटी फाइव लिख सकते जी हंड्रड डिवाइड बाय ट्वेंटी फाइव लिख सकते जी क्योंकि ये पॉइंट्स जोड़े हटाने लिए उपर हंड्रड के नाल उपर हंड्रड लिखता है। ठीक है यदि हूँ कटिंग हो जाएगी ये किन्ना कितने कट्टया गया दो ते कट्टया जाएगा ये दो आप कितने कट देंगे सौ पंजाह कट्टया गया की आ गया तीह चौंती माइनस पंजाह ये किन्ना आ जाएगा उन्ती सौ चुरुंजा यदा आंसर कितना आ जाएगा उन्ती सौ चुरुंजा ये बड़ा आंसर आएगा यदा
1984 ओके 1900 इहदा 84 आंसर आना है क्योंकि 50 माइनस होया ना इहदे विचों 50 माइनस होएगा 84 बी ऑप्शन जी। नैक्सट इहनू सॉल्व करना है ठीक है। ये देखने कॉम्प्लीकेटड लगता है बट है सिंपल जिस तरीके तुम्हें मैं क्या वा कि इनू आप करांगे 8 लिख लिया तो 3 जीरो लगा दो मल्टीप्लाई बाय 1 उपर लिख लाँगे तो 2 जीरो लग जाएंगे क्योंकि पॉइंट तो बाद 2 जीरो जीरोज़ ने फिर इस तो बाद 72 पॉइंट तो बाद की है 1 2 3 3 जीरोज़ ने ठीक है 3 जीरोज़ आ गया। दैन ब्रैकट सॉल्व करनी है ब्रैकट लगा दो तुम डिवीजन का साइन इतने ब्रैकट लगा दो ये कि आ जाएगा इतने भी सेम आप लिखा 1 12 आ जाएगा 12 डिवाइडेड बाय 100 इंटू ठीक है 4 डिवाइडेड बाय कितनी जीरोज़ आउणगियां 1 2 3 4 1 2 3 4 ठीक है। हुण डिवीजन होनी है पूरी ब्रैकट के नाल इहदा मतलब की आ कि जिहड़ियां हेठलियां रकमां ने उपर चल जाणगियां तो उपरलियां रकमां हेठां आ जाणगियां की आ जाएगा 8 डिवाइडेड बाय 1000 गुणा 1 डिवाइडेड बाय 100 गुणा 72 डिवाइडेड बाय 1000 गुणा मल्टीप्लाई का साइन आ गया तो जिहड़ा साडे कोल 100 ही उपर चल गया है तो 12 हेठ आ गया सिमिलरली 1000 भी 10000 भी उपर चल जाएगा तो 4 हेठ आ जाएगा ठीक है। जिहड़ी कटिंग होंगी कर दो ये कि आ गया 2 ठीक है ये कि आ जाएगा 2 आ जाएगा तो 12 का कि आ जाएगा 6 आ जाएगा ओके तो आ 3 जीरोज़ जिहड़ियां ने इस 3 जीरोज़ नाल कैंसल हो गई तो आ जिहड़ियां 2 जीरोज़ ने इहनू इहदे नाल कैंसल कर दो जिहड़ी 10 है 10 जी ये कैंसल हो जाएगी इस जीरो के नाल कैंसल हो जाएगी साढ़े को आ गया नैक्सट ठीक है। इन दोवों मल्टीप्लाई किया कि आ जाएगा 12 डिवाइडेड बाय आ 2 जीरोज़ बचिया ने 100 तो कि आ जाएगा आंसर साढ़े को 0.12 ओके किन्ने आसानी के नाल आप कढ़ लिया है 0.12। नैक्सट हूँ ये वाला सॉल्व करना है इनू आप किस तरीके सॉल्व करांगे सेम उही सब तो पहला कि ब्रैकट सॉल्व हो आ वाली ब्रैकट आप सॉल्व करांगे ठीक है। इन थोड़ा जा ध्यान दे नाल करना पैना है क्योंकि जित्थों भी साइन की गलती लग गई उत्थे इहदी प्रॉब्लम आ जानी है सो बहुत ही ध्यान दे नाल इदां सवाल करने आ क्योंकि गलती लगन का मतलब की है कि तुहाडा सवाल मतलब एक नंबर गलत हो जाएगा तो टाइम ज़्यादा वेस्ट होएगा ठीक है। डिवीजन 4 हुण इहदे च आ ब्रैकट पहलां सॉल्व करांगे फिर उस तो बाद आ वाली ब्रैकट सॉल्व करांगे दैन आपां स्क्वेयर ब्रैकट सॉल्व करांगे इहनूं स्टैप दे घटाउण दे लई मैं की करदा वां इहनूं 5 - 2 किन्ना आ जाएगा 2 आ जाएगा इस 2 नूं इहदे नाल मल्टीप्लाई कर दो किन्ना आ जाएगा 4 आ जाएगा ठीक है। लिखिए फिर आपां 25 - 5 स्क्वेयर ब्रैकट 2 + 3 ब्रैकट स्टार्ट 2 - 4 - 4 ठीक है 2 × 2 = 4 + 5 आ गया ठीक है। ब्रैकट बंद -10 स्क्वेयर ब्रैकट बंद तो यह कि आ जाएगा 4 ठीक है। हुण इस तो बाद इहनू सॉल्व करिए 9 कि आ जाएगा 7 ठीक है ये आ जाएगा 3 आ जाएगा ठीक है 9 नहीं आ जाएगा क्योंकि आ 5+ का है 2 भी प्लस का है 7 बन गया -7 दे -4 + 7 कि आ जाएगा 3 आ जाएगा 3 नू असी इस 3 दे नाल मल्टीप्लाई करांगे ठीक है। इस 3 दे नाल इनू मल्टीप्लाई करांगे कि आ जाएगा 2 + 9 - 10 ठीक है ये कि आ गया 4 आ गया 25 - 5 ये कि आ जाएगा 1 आ जाएगा ठीक है क्योंकि 11 - 10 = 1 ये डिवीज़न ठीक है 25 - 5 / 4 ओके 25 - 5 / 4 कितना आ जाएगा 25 कितना आंसर आ जाएगा 23 75 कितना आंसर आ गया 23 75 ये ताडा की है आंसर है। नैक्सट इनू सिंपलीफाई करना है इनू आप सिंपलीफाई किस तरीके करांगे सब तो पहला तो सिंपल ब्रैकट सॉल्व होएगी फिर उस तो बाद करली ब्रैकट सॉल्व होएगी सब तो पहला सिंपल ब्रैकट सॉल्व की फिर आप करली ब्रैकट सॉल्व की ठीक है। ये स्टैप सॉल्व करके की आवगे 0.9
माइनस करली ब्रैकेट की शुरुआत करांगे, आ सॉल्व कर लिया वा, इनू सॉल्व करके की साढ़े को आ गया है 2.3 माइनस 3.2 ते जिहड़ी सिंपल ब्रैकेट 7.1 माइनस 5.4 माइनस 3.5 ये किहदे इक्वल आ जाएगा, क्योंकि आ माइनस का साइन ही माइनस ये आ जाएगा साढ़े को माइनस 1.8 माइनस 1.8 आ गया करली ब्रैकेट ते आ स्क्वेयर ब्रैकेट, ये कितना आ गया 0.9 स्क्वेयर ब्रैकेट माइनस, ठीक है ये साढ़े को आ जाएगा 0.3 माइनस 0.2 प्लस 1. ठीक है 1.8, ठीक है ये करली ब्रैकेट है क्योंकि वो दूसरी ब्रैकेट आप सॉल्व कर लीए, ठीक है इनू हम सॉल्व करके साढ़े को आ जाएगा 0.9 आ जाएगा 0.9 इनू सॉल्व किया कि आ गया 0.9 आ गया, ठीक है 1.9 साढ़े को प्लस का है तो दूजा केड़ा है माइनस का है, दोनों की आपस कैंसल हो गए ये कि आ जाएगा 0 एक इक्वल आ गया 0 यदा आंसर कि आएगा सी आएगा यदा आंसर। नैक्सट इनू सिंपली सॉल्व करा सब तो पहले आप करना है सब तो पहले आप मल्टीप्लाई करनी है, ठीक है पहला 71 नूं 29 दे नाल मल्टीप्लाई किया कि आ गया 20 59 प्लस 27 नूं 15 दे नाल मल्टीप्लाई किया कि आ गया 405 प्लस ये कि आ गया 32 आंसर कि आ जाएगा जो इन सारे प्लस करा साडा आंसर आ जाएगा 2496 2496 ओके ये की है साडा आंसर है। नैक्सट सिमिलरली इस चीज़ में आप सॉल्व करा सब तो पहला 0.05 इंटू 5 किया ये कि आ गया साढ़े को 0.25 माइनस, ठीक है फिर दैन आ गया 0.025 ये कि आ जाएगा 0.225 0.225 जिहड़ा साडा आंसर होएगा ओके। सिमिलरली इनू भी आप उस तरीके सॉल्व करा पहला मल्टीप्लाई होए हो इस रकम यह कि आ जाएगा 53 87 ना किया कि आ गया 46 11 प्लस ये कि आ गया 33 39 प्लस ये कि आ गया ये आ जाएगा 2650 कि आ जाएगा 2650 इन प्लस करके कि आ जाएगा 10600 ये की है आंसर है 10600 कि आ जाएगा ये आंसर आ जाएगा। सिमिलरली इनू हूँ आप सॉल्व करना है इनू सिंपल तरीके सॉल्व कर लाँगे 9 डिवाइडेड बाय 10 क्योंकि पॉइंट लगा है तो आप एक पॉइंट तो बाद एक डिजिट है इस करके 10 के डिवाइड करता जो 2 होंगे तो 100 के डिवाइड करना है, ठीक है इंटू द साइन जे बच्चे ओके इंटू द साइन कर लियो इंटू द साइन है प्लस 1 डिवाइडेड बाय 10 ठीक है हूँ की है ये 729 आ जाएगा 9 9 81 तो 81 ना आया 729 डिवाइडेड बाय 1000 प्लस 1 डिवाइडेड बाय 1000 ठीक है हूँ ये पॉइंट्स हटा दो ये कि आ गया पॉइंट क्योंकि 3 चाहिए ने सानू, ठीक है पॉइंट पॉइंट तो बाद 3 डिजिट चाहिए ने 3 आ गए क्योंकि 3 जीरो ही इतने प्लस पॉइंट तो बाद की है 3 डिजिट इतने चाहिए ने इनू प्लस किया साढ़े को कि आंसर आ गया 0.73 आंसर कि आ गया 0.73 ठीक है। नैक्सट ए वाला ये भी पहला मल्टीप्लाई होएगा, ठीक है पहला डिवीजन होनी है सॉरी ओके सब तो पहला डिवीजन की डिवीजन करके कि आ गया 20 आ गया, ठीक है फिर उस तो बाद की है फिर मल्टीप्लाई करांगे, ठीक है मल्टीप्लाई करके कि आ गया 1000 ओके मल्टीप्लाई करने तो बाद 1000 आ गया फिर कि साइन है माइनस का है, ठीक है इस पहला की होएगा एडिशन होएगी एडिशन हो गए कि बन गया 120 एडिशन हो गया क्योंकि बोर्ड मास रूल की कहता है बोर्ड मास रूल यही कहता ना पहला ब्रैकेट नूं सॉल्व करना फिर डिवीजन फिर मल्टीप्लाईकेशन फिर एडिशन तो फिर सबट्रैक्शन 120 आ गया ये कितना आंसर आ जाएगा 900 कितना आंसर आ जाएगा ये आंसर नहीं सही हैगा यह आंसर आ जाएगा 880 ठीक है यदा आंसर कितना आ जाएगा 880 आंसर आ जाएगा, ठीक है यदा आंसर आ जाएगा 880 ओके स्टूडेंट्स होप सो तुहानू इस टॉपिक का समझ लग गई होएगी, ठीक है तो इस वीडियो नू शेयर कर दो ताकि होर भी स्टूडेंट इस वीडियो का फायदा ले सकन ओके स्टूडेंट थैंक यू।